हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम करेंगे अनबॉक्सिंग रेड गियर ब्लेज 3 कीबोर्ड की। इसका मॉडल नंबर है MT01 टूर्नामेंट एडिशन। मैंने इसे अमेज़ोन से परचेज़ किया है और अभी ऑफ़र चल रही तो मैंने परचेज़ किया था। ये मुझे पड़ा 800 का। इसकी प्राइस है 900। अभी अमेज़ोन पे चल रही है, पर ऑनलाइन पेमेंट करने पर 800 का पड़ा। कर लेते जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग, बाद में मैं बताऊँ इसके स्पेसिफिकेशन सब। तो जल्दी से कर लेते हैं इसके। एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड है जो आपको फील देगा मैकेनिकल कीबोर्ड वाली। अगर आप फिक्स बजट में रहकर मैकेनिकल कीबोर्ड वाली फीलिंग लेना चाहते हैं तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप मैकेनिकल कीबोर्ड को भी परचेस कर सकते हैं। चलो आउटर पैकेट हटा देते हैं। और ये हमारा कीबोर्ड का बॉक्स, रेड गियर MT01 ब्लेज। आप देख सकते हैं यहाँ लेफ़्ट साइड मेंशन है मेम्ब्रेन कीबोर्ड, और इसकी स्पेसिफिकेशन और कैसा दिखता है वो दिखाया गया है। टूर्नामेंट एडिशन है। तो लेट्स इसको अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं बॉक्स में क्या क्या है। ये बॉक्स खोल चुके हैं और देखे रेड गियर का स्टिकर है, और इसको हम हटा देते हैं और इसमें से कीबोर्ड बाहर निकाल देते हैं। ये रही हमारी कीबोर्ड, और ये रेपर को हटा देते हैं ऊपर वाले। आप देख सकते हैं कीबोर्ड, इसका जो बाहर का बॉडी है वो एल्यूमिनियम का है, और बॉक्स में और कुछ नहीं है। ये रहा हमारा कीबोर्ड। इसकी जो बाहर की बॉडी है वो फिनिश्ड एल्यूमिनियम की है, और इसका केबल है वो नायलॉन का 160 सेंटीमीटर का है, कॉपर का। और इसके 3 कलर है बैकलाइट कलर, रेड, पिंक का एक शेड है और एक है ब्लू। इसमें आपको एक ही मोड देखने को मिलेगा। कलर मोड में एक ही को मोड देखने को मिलेगा, वो है एक ब्रीदिंग मोड, जो मैं वीडियो के एंड में दिखाऊंगा आपको कीबोर्ड स्टार्ट करके। और ये नायलॉन की केबल जो 160 सेंटीमीटर वाली है, ब्रांडेड कॉपर केबल है। और ये रेड गियर का स्टिकर। और आपको क्या क्या फीचर्स मिलते हैं कीबोर्ड में मैं आपको बता देता हूँ। इसमें टोटल नंबर ऑफ की 104 है। हर एक स्विच का ट्रिगर प्रेशर है 45 ग्राम, 19 की एंटी घोस्ट है, और 1000 हॉर्स पुलिंग रेट है, एंड विंडोज लॉक अनलॉक बटन है। इसकी पीछे की बॉडी अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक से बनी है, एंड ये 2 कीबोर्ड के स्टैंड है, और नीचे रबर की पैडिंग दी हुई है। इसकी स्विच की लाइफ स्पैन है 10 मिलियन की स्ट्रोक, जो इसकी प्राइस के हिसाब से बहुत अच्छी बात है। मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाता हूँ, इसके की स्ट्रोक की। इसके मेन 3 कलर्स है, रेड, ब्लू और पिंक, लाइट पिंक। आप देख सकते हो यहाँ पर। और इसका एक और मोड है ब्रीदिंग मोड। अभी ये रहा ब्रीदिंग मोड। इसकी ब्राइटनेस आप फंक्शन प्लस, पेज अप या पेज डाउन से कम और ज़्यादा कर सकते हो। अगर आप इस कीबोर्ड को परचेस करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है अमेज़ोन की, और मैं जल्दी ही इसका रिव्यू वीडियो बनाऊंगा। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना, और ऐसे ही कंटेंट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर कर देना। और अगर आपको कोई सोच हो तो नीचे कमेंट कर ज़रूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। हैव अ नाइस डे।